I never made it, but I know what it takes. I'm motivated. Welcome back to Genie Tutorial channel. This is Genie Gupta. Today we will discuss about AR sound words. इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आपके साथ एंड साउंड वर्ड्स और एट साउंड वर्ड्स को डिस्कस किया था. आज हम आर साउंड वर्ड्स के बारे में बताएंगे. तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो. स्टार, स्टार, स्टार. बार, बार, बार. कार, कार, कार. जार, जार. देखिए इस मैन के फेस में स्कार है, यानी बहुत सारे स्कार. स्कार. इसी तरह और भी बहुत सारे वर्ड्स बनते हैं AR साउंड वर्ड्स से, यानी आर साउंड वर्ड्स से. चलिए देख लेते हैं. फार, फार. मार, मार. पार, पार. टार. स्पार, स्पार. चार. आर्ट. इसमें देखिए आर वर्ड का, आर साउंड वर्ड्स का पहले यूज हुआ है. आर्ट. न बार्न. मार्क, मार्क. हार्म, हार्म. पार्क, पार्क. फार्म, फार्म. तो आज आपने सीखा किस तरह से आर साउंड वर्ड्स का यूज्ड होता है. तो आपने देखा कि पहले आर साउंड वर्ड्स को पीछे लगाकर और कैसे आर साउंड वर्ड्स को सामने लगाकर इसे वर्ड्स बना सकते हैं. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर कीजिए मेरे चैनल को. थैंक यू. I'm not the only one who's alone. Find me soon and take me home.